अभी के मौसम में जब ठंड बढ़ जाता है, खांसी के काफ़ी मरीज आते हैं। ज़्यादातर मरीजों में एलर्जी का होना, इन्फेक्शन का होना, फेफड़े से जुड़ी बीमारियां ही नज़र आती हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसी बीमारी भी पकड़ में आती है, जिसे लोग नज़रअंदाज कर देते हैं। क्या आपको पता है कि एसिड रिफ्लक्स, पेट में एसिडिटी और उसका रिफ्लक्स होने की वजह से भी सूखी खांसी हो सकती है? तो जब भी खांसी हो और ये ठीक ना हो, तो ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा एंटीबायोटिक्स या कफ सिरप लें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि एंटीबायोटिक्स और कफ सिरप ज़्यादा लेने से ये खांसी और बढ़ जाए। जब ये बीमारी आपके एसिडिटी या एसिड रिफ्लक्स की वजह से हो, जिसे हम लोग गैस्ट्रो एसोफेगल रिफ्लक्स डिजीज़ कहते हैं, GERD। तो GERD के इलाज से आपका खांसी भी ठीक हो सकता है। थैंक यू।